हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज हम बनाएंगे काढ़ा। अमरूद तो हम सब खाते ही हैं। अमरूद का फ़ायदा भी हम लोग सब जानते हैं। अमरूद का पत्ता का भी फ़ायदा है बहुत। इसको अगर रोज़ाना दो दो पत्ता काढ़ा बनाना जाए, चाय का रूप से पिया जाए तो तबीयत ठीक रहेगा। और मैं भी बनाऊंगी अमरूद पत्ता का काढ़ा। चूल्हा जला दिया है, पैन भी बिठा दिया है। इसमें पानी भी डाल देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 कप पानी डाल देती हूँ। तीन कप पानी डाले हैं। इसमें एक टुकड़ा दालचीनी का एक टुकड़ा और आधा चम्मच अजवाइन और अमरूद का पत्ता डालेंगे। ये भी डाल दिया है। डाल देती हूँ। ये अच्छी से बॉयल हो जाए तब हम छान के पियेंगे। ये बहुत फायदेमंद है। एक पैसा भी नहीं लगेगा। अमरूद का पत्ता तो हर जगह में तो पेड़ पौधा तो है ही। ऐसे ही जो अमरूद बेचते हैं उनके पास भी पत्ता होते हैं। जिसका शुगर का मरीज है वो भी अगर रोज पिए तो चाय का रूप से पिए तो उनका भी शुगर कंट्रोल में आ जाएगा। ये बहुत अच्छा है। इसको चूल्हा जला देती हूँ। हमारे काढ़ा बन गया है। हम चूल्हा बंद कर देती हूँ। हम इसे छान लेती हूँ। एक जग ले लेती हूँ। इसमें छान लेती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे हम छान लिया है। अमरूद पत्ता का काढ़ा भी बनाया है। अमरूद भी एक खाएंगे काट के। देखते हैं। एक काट लेती हूँ। एक अमरूद भी काट लेती हूँ। अमरूद भी काट लेती हूँ। अमरूद सारे काट लिया है। प्लेट कर लेती हूँ। इसमें काला नमक, थोड़ा सा काला नमक छिड़क देती हूँ। थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क देती हूँ। ये सब ये करके खाने से बहुत मजा आता है। हमारे काढ़ा बन गया है। हम काढ़ा ये तैयार कर लेती हूँ। गिलास का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमरूद भी खाया। अमरूद का पत्ता भी काढ़ा बना लिया। आप भी बनाइए। एक काढ़ा बहुत फायदेमंद है। तो थोड़ा पत्ता देके गार्निश कर देती हूँ। एक काढ़ा आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके बताना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। अमरूद भी खाया, काढ़ा भी, पत्ता का काढ़ा भी बनाया। ये नानी दादी का नुस्खा है। बहुत फायदेमंद है। बहुत सारे अन्य बीमारी भी ठीक हो जाते हैं। जिसको शुगर बीमार है उसको भी शुगर कंट्रोल हो जाएगा। सुबह शाम पिएगा तो कम से कम। सर्दी का मौसम है, कभी कभार रात को टाइम बना के पी।